वो एक महफिल में किसी ने कहा कि औरत जूते के बराबर होती है। तो उसी महफिल में एक बुजुर्ग बैठे थे। उन्होंने कहा, हाँ भाई, औरत जूते के बराबर हो सकती है, लेकिन उसके लिए जो खुद जूते की बराबर हो। औरत सर का ताज भी हो सकती है, लेकिन उसके लिए जो खुद बादशाह की मानिंद हो। इज्जत तो वही देता है ना जिसके पास इज्जत हो। इज्जत वाला इज्जत देता है ना किसी को, और जिसके पास इज्जत हो ही ना तो वो किसी को क्या इज्जत देगा।